नीरज प्रताप सिंह मैम, जोर जोर से डकारे आने का क्या कारण हो सकता है? ओके। नीरज प्रताप सिंह जी, अगर आपको जोर जोर से डकारे आ रही है तो आपको सीवियर इंडाइजेशन है। आपके जो इंटेस्टाइन्स है उसमें बहुत ही तेज पेरिस्टालसिस हो रहा है, और आप जो खाना खाते हो वो आप या तो काफ़ी कम क्वांटिटी में लेते हो, या फिर आप बहुत ज़्यादा खाना बहुत फटाफट खाते हो, जिसकी वजह से कई बार एयर स्वॉलो हो जाता है, इसलिए इस तरह से डकार आती है। अगर आपको कभी डकार नहीं आती और अचानक से अगर आपको डकार आना स्टार्ट हो गया है, तो ये एक हो सकता है कि आपको डायफ्राम में, यानी कि लंग्स के नीचे और पेट के ऊपर की तरफ एक डायफ्राम होता है, वो कभी कभी अगर इरिटेट हो जाता है तो उसकी वजह से बार बार हिचकियाँ आती है, बार बार डकार आती है। तो ये एक थोड़ा सा सीरियस कंडीशन है। उसके लिए आपको आपके नज़दीकी फैमिली डॉक्टर को या कोई भी नज़दीकी हॉस्पिटल में आपको कंसल्ट करना होगा। अगर आपको रेगुलरली बार बार डकारें आती है तो डेफिनेटली आपके खाने में कुछ प्रॉब्लम है। खाना अच्छा फाइबर रिच खाना खाइए, खाना खाने के बाद थोड़ा सा चलिए, जिसकी वजह से आपका खाना हजम होगा। और खाना धीरे धीरे खाइए, बहुत फटाफट मत खाइए। खाना खाते खाते थोड़ा सा पानी का सिप्स लीजिए, जिसकी वजह से ज़्यादा गैस फॉर्मेशन आपके पेट में नहीं होगा। ओके। इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करते समय बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि तुरंत आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए स्टे फिट, स्टे हेल्दी एंड डोंट फॉरगेट टू स्टे ऑसम। बाय।